to work towards addressing these security concerns so we can unlock the true potential, not only of Afghanistan, but the region as a whole. A peaceful, stable Afghanistan is key not only to regional integration, economic cooperation, but for global peace and stability. We believe the SCO Afghanistan Contact Group can play a role in coordinating practical cooperation with Afghanistan. Excellencies, the SCO was established to ensure security across Eurasia. The organization stands for strict observance of the UN principles of sovereignty, territorial integrity, and the people's right to self-determination. For its part, Pakistan remains committed to multilateralism and continues to play a leading role at all international forums, including the United Nations, for forging friendly relations among nations and supporting the peaceful settlement of long-standing international disputes. I want to make special mention of the commendable role China has recently played in bringing differences between Saudi Arabia and bridging differences between Saudi Arabia and Iran, two countries that are also associated with the SCO. When great powers play the role of peacemaker, we can unlock the potential of peace while paving the way for greater cooperation, regional integration, and economic opportunities for our peoples. We must ensure respect for the universally recognized principles within the SCO, unilateral and illegal measures by states in violation of international law and Security Council resolutions runs counter to the SCO objectives. We need to be unambiguous in keeping our commitments and charting out a new future for our people, one that is not based on conflict preservation but on conflict resolution. We must also resolutely resist the temptation to sow prejudice and discrimination to derive our identity. It is imperative that willful provocations and incitement to hate, especially on religious grounds, are roundly condemned. It is our collective duty to fight against fascism and historical revisionism that is leading to violent ultra-nationalism anywhere in the world. We must ensure that racism and xenophobic ideologies have no place in today's world, and fundamental human rights and freedoms are guaranteed to all. I would like to conclude by reaffirming Pakistan's unwavering support and commitment to the SCO's goals and objectives. The SCO represents more than 40% of the world's population and almost a quarter of the world's GDP. In other words, the SCO represents the future, and it can be a glorious and prosperous future for all of us, if only we can work together to seize it. I thank you. SCO. وزیر خارجہ بلاول بھٹو ایس سی او اجلاس سے خطاب کرے تو انہوں نے کہا کہ علاقائی رابطوں کو بڑھانے میں ایس سی او کا کردار اہم ہے اور گوا میں میری موجودگی پاکستان کے لیے شنگھائی تعاون تنظیم کی اہمیت کی عکاسی کرتی ہے. ریاستوں کے غیر قانونی اقدامات سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. انہوں نے کہا کہ سفارتی پوائنٹ سکورنگ کے لیے دہشت گردی کو ہتھیار بنا کر استعمال نہیں کرنا چاہیے. تمام ممالک جغرافیائی اور ثقافتی لحاظ سے ایک رشتے میں بندھے ہیں. پرامن افغانستان خطے کے استحکام کے لیے اہم ہے. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ سی پیک سینٹرل ایشیائی ریاستوں کو راہداری تجارت کا بہترین موقع فراہم کرتا ہے. ایس سی او افہام و تفہیم سلامتی اور ترقی کو فروغ دینے کے پلیٹ فارم کے بطور ابھرا ہے. انہوں نے کہا کہ ایس سی او کا رکن بننے پر ہم برادر ممالک ایران کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری ایس سی او اجلاس سے خطاب کر رہے تھے. اس موقع پر ان کا کہنا یہ تھا کہ ریاستوں کے غیر قانونی اقدامات سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. سفارتی پوائنٹ سکورنگ کے لیے دہشت گردی کو ہتھیار بنا کر استعمال نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ تمام ممالک جغرافیائی اور ثقافتی لحاظ سے ایک رشتے میں بندھے ہیں. پرامن افغانستان خطے کے استحکام کے لیے اہم ہے. اقتصادی راہداری بھی علاقائی رابطوں کے لیے قوت ضرب ثابت ہو سکتی ہے. وزیر خارجہ طویل عرصے سے معیشتوں کے درمیان رابطے کی کمی پر انہوں نے افسوس کا اظہار بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ معیشتوں میں رابطے کی کمی علاقائی تجارت اور سرمایہ کاری میں رکاوٹ ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری بھارت گوا میں موجود ہیں. شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس اور اس اجلاس سے وہ خطاب کر رہے ہیں. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ علاقائی رابطوں کو بڑھانے میں ایس سی او کا کردار اہم ہے.
उन्होंने कहा कि तामीरी बाहमी तआवुन के जरिए सलामती और तरक्की को फरोग देने का ये प्लेटफॉर्म है, और उन्होंने ये भी कहा कि मौसमियाती तब्दीली इंसानियत के लिए संगीन खतरा है। मौसमियाती तब्दीली का तस्करा करते हुए उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीली के खतरात से निमटने के लिए मिलकर काम करना होगा। बिल्कुल, वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी शंघाई तावन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए भारत में मौजूद हैं और दो रोज तक वो भारत में रहेंगे। शंघाई तंजीम का शुमार दुनिया की बड़ी तंजीमों में होता है और इस तंजीम के बुनियादी मकासद में रुकन ममालिक के सियासी, सिक्योरिटी और इक्तसादी शोबों में तआवुन को मुस्तहकम करना है। और इस ऑर्गेनाइजेशन में चीन, भारत, काजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, रूस, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान शामिल हैं, जबकि इसके अलावा अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया को मुबसर की हैसियत हासिल है, जबकि 6 डायलॉग पार्टनर्स भी इस तंजीम में शामिल हैं। तो वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी एससीओ इजलास में शिरकत के लिए भारत में मौजूद हैं, उससे खिताब कर रहे थे और उनकी जानिब से कहा गया कि इलाकाई राबतों को बढ़ाने में एससीओ का किरदार अहम है और गोवा में मेरी मौजूदगी पाकिस्तान के लिए शंघाई तावन तंजीम की अहमियत की अक्कासी करती है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी एससीओ इजलास से खिताब कर रहे हैं, उनका कहना यह है कि इलाकाई राबतों को बढ़ाने में एससीओ का किरदार अहम है। वजीर खारजा ने मौसमियाती तब्दीली का तस्करा करते हुए कहा कि मौसमियाती तब्दीली इंसानियत के लिए संगीन खतरा है, मौसमियाती तब्दीली के खतरात से निमटने के लिए मिलकर काम करना होगा। शंघाई तआवुन तंजीम के तहत गुरबत के खात्मे के लिए तआवुन भी जरूरी है। पाकिस्तान का तजवीज़ करदा गुरबत खात्मे पर खसूसी वर्किंग ग्रुप का क्याम एक अहम कदम होगा। और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का शंघाई तआवुन तंजीम के लिए पाकिस्तान के मजबूत अज़्म का इआदा, उन्होंने कहा कि गोवा में मेरी मौजूदगी पाकिस्तान के लिए शंघाई तआवुन तंजीम की अहमियत की अक्कासी करती है। उन्होंने कहा कि रियासतों के यकतरफा गैर कानूनी इकदाम शंघाई तआवुन तंजीम के मकासद के खिलाफ हैं। वजीर खारजा ने यह भी कहा कि रियासतों के गैर कानूनी इकदाम सलामती काउंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी है। सिफारती प्वाइंट स्कोरिंग के लिए दहशतगर्दी को हथियार बनाकर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तमाम ममालिक जुग्राफियाई और सकाफती लिहाज से एक रिश्ते में बंधे हैं। उन्होंने अफगानिस्तान का तस्करा करते हुए भी कहा कि पुरमन अफगानिस्तान खत्ते के इस्तेहकाम के लिए अहम है। इक्तसादी राहदारी भी इलाकाई राबतों के लिए कुव्वत ज़र्ब साबित हो सकती है। वजीर खारजा ने कहा कि तवील अरसे से मईशतों के दरमियान राबते की कमी पर अफसोस है, मईशतों में राबते की कमी इलाकाई तजारत और सरमाकारी में रुकावट है। वेलकम बैक। एससीओ कॉन्फ्रेंस में भारतीय वजीर खारजा का दहशतगर्दी और सरहद पार दरअंदाजी का वावेला। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने खिताब में भारत को भरपूर जवाब दिया और पाकिस्तान का मौकिफ दो टोक अल्फाज में पेश किया। उन्होंने कहा कि सिफारती प्वाइंट स्कोरिंग के लिए दहशतगर्दी को हथियार बनाकर इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साथ ही उन्होंने अपने खिताब में यह भी कहा कि रियासतों के एकतरफा और गैर कानूनी इकदाम शंघाई तआवुन तंजीम के मकासद के खिलाफ हैं। रियासतों के गैर कानूनी इकदाम सलामती काउंसिल की करारदादों की भी खिलाफ वर्जी है। रियासतों के गैर कानूनी इकदाम सलामती काउंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी है। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार फरूख सलीम। फरूख साहब, बहुत शुक्रिया एआरवाई को आपने वक्त दिया। सर, शंघाई तआवुन तंजीम की अहमियत को जानते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त गोवा में मौजूद हैं, जबकि दूसरी जानब भारतीय वजीर खारजा वहीं पर दहशतगर्दी और सरहद पार दरअंदाजी का वावेला कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए, आजकल की दुनिया में जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी रियासत में वो मईशत है, उस मुल्क की मईशत है। और पिछले 50 साल की माशी तारीख इसकी गवाह है कि माशी तरक्की जो है वो तजारत के जोर पे की जाती है। और दूसरा सबसे अहम नुक्ता ये है कि पूरे इलाके जो हैं वो तरक्की करते हैं, कोई एक मुल्क उन इलाकों में तरक्की नहीं कर पाता। तो अगर पाकिस्तान की तरक्की चाहते हैं, माशी तरक्की चाहते हैं, तो वो तजारत के जोर पे होगी। ये पहला सबक है। और दूसरा सबक ये है कि अगर इस मुल्क की तरक्की चाहते हैं, पाकिस्तान की तरक्की चाहते हैं, तो इस पूरे खित्ते की तरक्की जो है उसके साथ साथ मुल्क की तरक्की होगी। तो ये शंघाई एससीओ की जो कॉन्फ्रेंस है, इसमें ये दोनों एलिमेंट्स जो हैं ये मैं समझता हूँ बड़ा उभर के सामने आते हैं। अगर भारत ने तरक्की करनी है, अगर पाकिस्तान की तरक्की होनी है, अगर बांग्लादेश की तरक्की होनी है, तो सारे खित्ते की इकट्ठी तरक्की होगी और इन सब ममालिक को आपस में तजारत करना होगी। लेकिन अच्छा, पाकिस्तान तो इस खित्ते में अम की तरक्की की अहमियत को जानता है और इसी को देखते हुए वजीर खारजा भी भारत पहुंचे हैं, लेकिन भारत अहमियत को नहीं जानता, वावेला कर रहा है। वजीर खारजा के आने के दरअंदाजी का पाकिस्तान पर इल्जाम लगा रहा है, वो संजीदा नहीं दिखाई दे रहा?
देखिए ताली हमेशा दो हाथों से बजेगी, एक हाथ से ताली नहीं बज सकती। और भारत अगर आप याद करें तो वो मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस जो है वो पाकिस्तान को ऑलरेडी दे चुका है। हमारी तरफ से एक जो है वो पेशरफ की कमी नजर आती है। अगर दोनों ममालिक दूसरे को मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस दे दें तो आप सोचिए कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम दुनिया भर से मंगवाते हैं और उनका फ्रेट जो है, उनका जो समुद्री किराया है वो इतना ज्यादा पड़ जाता है। अगर ये दोनों ममालिक आपस में ट्रेड करना शुरू कर दें तो दोनों ममालिक का जो है वो माशी फायदा होगा। दुनिया में सबसे बड़ा जो तजारती रिलेशनशिप है वो अमरीका और कैनेडा के दरमियान है, और हमेशा जो दो हमसाया ममालिक होते हैं उनके दरमियान आपस में तजारत जो है वो बड़ी तेजी से फलती फूलती है, और उसका नतीजा सिर्फ किसी एक मुल्क को नहीं मिलता बल्कि दोनों मुल्कों को मिलता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका फारूक सलीम साहब एआरवाई न्यूज से गुफ्तगू करने के लिए। रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कमर जमान कायरा और फैसल करीम कुंडी इस वक्त इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, बराह रास्त लिए चलेंगे। और उस जाने से पहले उन्होंने इस पे बड़ी सब जमातों से जो कंसर्न फोरम्स थे उनसे कंसल्टेशन करने के बाद ये फैसला किया कि हमें गोवा जाना चाहिए, एससीओ में शिरकत करनी चाहिए। और एससीओ बेसिकली चाइना का इनिशिएटिव है, चाइना पाकिस्तान का ऑल वेदर फ्रेंड है। एससीओ के अंदर बहुत सारे अहम ममालिक हैं जो उसका हिस्सा हैं, जो पाकिस्तान के लिए रीजनल कोऑपरेशन के हवाले से और दुनिया में आइंदा जो उभरती हुई मईशतें हैं और जो फोरम्स हैं या जो कोऑपरेशन के इदारे बन रहे हैं वो बड़े अहम ममालिक हैं, उसका हिस्सा है। वो पाकिस्तान को आज भी सपोर्ट कर रहे हैं, आइंदा भी सपोर्ट करना चाहते हैं। लिहाजा ये फैसला हुआ कि एससीओ कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन साहब बतौर वजीर खारजा जाएं। कुछ तहफुजात थे कि जी वहां हिंदुस्तान में कुछ मजाहरे, कुछ उनके खिलाफ पोस्टर्स, कुछ ये रोले शोले हुए, लेकिन जिसके रगों में भुट्टो शहीद का, बीबी शहीद का खून है, जरदारी साहब का खून है, वो डरने वाले तो नहीं है। उन्होंने तो बड़े वाजे तौर पे कहा कि नहीं, मैं पाकिस्तान के लिए जाऊंगा और इस फोरम पे जाके पाकिस्तान की नुमाइंदगी करूंगा। और ऐसे फोरम सिर्फ कॉन्फ्रेंस के अंदर बैठ के आपने अपना मौकफ नहीं देना होता, खाली उसकी साइड लाइन पे बहुत सारी मीटिंग्स होती हैं जहां पे आप वहां शिरकत करने वाले ममालिक से अदरवाइज मुलाकातें कर सकते हैं। और आपने आज देखा, आप में डान के कोई साहब हैं, डान अखबार के, ये डान अखबार का इस तरह बाकी अखबार में भी है लेकिन ये आज एक तस्वीर है जो डान अखबार ने अपने फ्रंट पेज पे छापी और उनकी हेडलाइन भी लगी है। ये तस्वीर खुद बहुत सारा कुछ बोलती है। ये वो रूसी वजीर खारजा के साथ हमारे वजीर खारजा की एक तस्वीर है, एक मुलाकात की। वो रूस जो इस वक्त पाकिस्तान की बहुत बड़ी जरूरत है और पाकिस्तान को सपोर्ट फराहम कर रहा है। इससे पहले जरदारी साहब अपने दौरे हुकूमत में उन्होंने ये आगाज किया था और बड़े तवील अरसे के बाद उन्होंने खुद जाके रूस विजिट करके इन तालुकात को दोबारा इजरा किया था। आज अगर हम उसकी तरफ जा रहे हैं तो बड़ा शोर हुआ कि जी ये हिंदुस्तान नहीं जाना चाहिए था। तो पहले तो ये वजाहत हम बहुत कर चुके हैं, वाजे हो कि चेयरमैन साहब हिंदुस्तान नहीं गए, वो एससीओ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए गए हैं, हिंदुस्तान की दावत पे नहीं गए, अपने इनिशिएटिव पे नहीं गए, किसी और मुल्क के कहने पे नहीं गए, बल्कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की दावत पे गए हैं। उसका अजलास गोवा में है, लिहाजा गोवा जाना जरूरी था। वहां जाने को कहा गया कि जनाब हिंदुस्तान नहीं जाना चाहिए, हिंदुस्तान चले गए। और जो कह रहे हैं वो ये नहीं देख रहे कि जी वो चेयरमैन साहब के बारे में ये कहा गया, हर्जा सराई की गई, चले उनको मुबारक को कहते रहते कि जी वो मोदी की खुशनूदी के लिए गए, पता नहीं क्या क्या कहा। वो भाई जिस शख्स में ये हिम्मत और जुरत है कि जब मोदी ने कश्मीरियों के ऊपर वार किया, कश्मीर का मुकदमा पाकिस्तान का, उसको छेड़ने की कोशिश की और आलम के सामने खड़े होके
मोदी को वाज़े तौर पे बुचर ऑफ गुजरात कहा, पाकिस्तान के ऊपर लगने वाले इल्जाम का जवाब देते हुए कहा, उसको कोई डर है? वो जाके कुछ नदी करेगा? बिल्कुल गलत बात, हालात से तनाजो से हटके। इसलिए मैंने कहा ना, ये भी नहीं सोचते कि क्या कह रहे हैं, ये भी नहीं सोचते कि किसको कह रहे हैं। सो चेयरमैन साहब ने वहां पे पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी की। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने वहां अपना खिताब भी किया और मेरे ख्याल में कुछ 3:15 के दरमियान वो वहां पे प्रेस टॉक भी करने जा रहे हैं, जो पाकिस्तान के प्रेस में भी आएगी, आप देखेंगे। गुजारिश यह है कि इस वक्त पाकिस्तान को जरूरत है, और वहां पे डायलॉग के नतीजे में ही आज या कल चाइनीज वजीर खारजा जो हैं वो पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, वो तशरीफ ला रहे हैं पाकिस्तान में। तो ये इस तरह के ब्रेक थ्रूज होते हैं जो आप इन फोरम्स के अंदर करते हैं, और ये पाकिस्तान की जरूरतें हैं। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब से ये कलमदान संभाला है, उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा अक्वामे आलम के सामने, यूएन में, अमेरिका के साथ, यूरोप के साथ, मुसलमान मुल्कों के साथ, चाइना के साथ, उन तमाम ममालिक के साथ जिनके साथ इमरानी हुकूमत जो है वो ताल्लुकात खराब कर गई थी, तातुल का शिकार कर गई थी, उनके साथ ताल्लुकात उस्तवार किए। ये क्रेडिट है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, और इसी से तवक्को थी और है, और यकीनन उसी के आने हैं कि आज पाकिस्तान को बावजूद बहुत सारी मुश्किलात पे उनका बतौर वजीर खारजा बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है टूवर्ड्स पाकिस्तान की इकोनॉमिक रिवाइवल। वहां पे जो वजारत खजाना के साथ वजीर आजम के साथ मिलके उन्होंने उसकी जो कोशिशें कर रहे हैं, और पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात के हवाले से, खारजा तजारत के हवाले से बड़ी अहम उनकी पेशरफ्त है। और ये भी बड़ी वाज़े तौर पे है कि हिंदुस्तान के साथ ना तो ये हिंदुस्तान की दावत पे था, ना हिंदुस्तान के साथ कोई बायलैटरल मुज़ाकरात के लिए हमने कोई गुजारिश की है, ना उनको रिक्वेस्ट भेजी है, ना हमारा कोई एजेंडा है। तो ये कहना कि मोदी ने कश्मीर के ऊपर हमला किया है लिहाजा वहां नहीं जाना चाहिए, वहां बिलावल साहब मोदी को बुचर ऑफ गुजरात कहने के बाद गए हैं, कश्मीरियों का मुकदमा दुनिया के सामने पेश करने के बाद गए हैं, और इल्जाम हम पे वो लगा रहे हैं कि वही मोदी जब अपने इंतखाबात में कश्मीर के ऊपर वाजे अपनी पॉलिसी के मैं कश्मीर को हिंदुस्तान का हिस्सा डिक्लेयर करूंगा, वो अपना एजेंडा लेके चल रहा था, इलेक्शन मैनिफेस्टो लेके चल रहा था, उसमें मोदी की हुकूमत आने की दुआएं करने वाले इमरान खान कि वो आए तो कश्मीर का मसला हल हो, आज हमें ताने दे रहे हैं, आज हमारे ऊपर हर्जा सराई करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये बात भी है कि हम तो हर हाल में, याद रखिए, जब तक पीपल्स पार्टी है पाकिस्तान का एक एक शहरी है, कश्मीर का मुकदमा पीछे नहीं आएगा, और जब तक पीपल्स पार्टी का एक भी कारकुन मौजूद है हम कश्मीर के मुकदमे के लिए कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे, जितनी ताकत जितनी सलाहियत हुई इस्तेमाल करते रहेंगे। लेकिन जब मोदी ने जब दुआएं दी, इमरान खान ने उनके लिए दुआएं मांगी और दुआएं उनकी कबूल हो गई, क्या कहूं, या उसके नतीजे में वो बन गए, मोदी वजीर आजम बन गए, और उन्होंने कश्मीर को हिंदुस्तान का हिस्सा डिक्लेयर कर दिया, तो उसके बाद एक मिनट के लिए धूप में खड़े होकर खामोशी इख्तियार की, और उसके बाद ऐवान में कहा और मैं क्या करूं। वो हमें ताने दे रहे हैं कि हम कश्मीर का सौदा करने जा रहे हैं, हमें वहां नहीं जाना चाहिए था, कि जी वीडियो कॉन्फ्रेंस कर लेनी चाहिए थी। वीडियो कॉन्फ्रेंस पे आप साइडलाइन मुलाकातें कर लेते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसेस भी की, इससे पहले भी की, जहां जहां जरूरी है वहां वहां की, लेकिन ये फोरम्स की अहमियत के मुताबिक है कि आप फैसले करते हैं कि आपको किस तरह आगे बढ़ना चाहिए, और फिजिकल प्रेजेंस के जरिए आप पाकिस्तान का बेहतर इमेज, बेहतर मुकदमा दुनिया के सामने रख सकते हैं, अपने ताल्लुकात को और बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। यही काम यहाँ पे हम खबर